बोलिए बटुक भैरवनाथ की जय हो। बोलिए श्रीमद देवी भागवत महापुराण की बोलिए ग्राम देवी दुर्गा भगवती की बोलिए आदिशक्ति नव दुर्गा मैया की बोलिए दश महाविद्या की बोलिए चंडिका मैया की बोलिए बाबा राही भगवती की बोलिए कालिकन भगवती की बोलिए शीतला धाम की बोलिए यज्ञ भगवान की जय हो। हाँ हनुमान जी महाराज की जय हो। अब जो है आप सब